राधे राधे भैया, जय श्री राम। कैसा रहा कल का दिन? सबने बहुत एंजॉय और पार्टी की होंगी। सर्दी तो बहुत ज़्यादा पड़ रही है। 5 बज गए हैं। आज 2 दिसंबर हो गए, सॉरी 2 जनवरी हो गई है। ऐसा लगता है ऐसे बादलों में छेद हो गए हैं छोटे छोटे। देखो पानी नहीं गिर रहा है, ये देखो, लग रहा है कि नहीं? ये देखो ऐसे बादलों में छेद हो गए हैं। देखो बादल हैं, ये देखो ऐसा है रे, टप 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 टप, लेकिन पानी नहीं बरस रहा। ओस गिर रही है, ओस। ये पेड़ के नीचे खड़े नहीं हो सकते अपन। अगर 5 मिनट भी पेड़ के नीचे खड़े हुआ है, पूरे कपड़े भीग जाते हैं। जैसे चौमासी में रिमझिम होती है, रिमझिम नहीं हो रही, टप टप हो रही है। ठीक है भैया, राधे राधे।